6 बंदे खेल रहे थे हमारे साथ जी। चलो ठीक है, चलो हो गया चलो। अरे बिग फैन ब्रो, बिग फैन, लव यू जान भाई, बिग फैन भाई, लव यू ब्रो, लव यू। क्या कर रहे हो? अरे ऐसे क्यों बात कर रहे हो? अरे भाई आपका गिव अवे जीतते यकीन नहीं हो रहा ब्रो। मेरा कहा गया? तुम तो क्या, मेरा गिव अवे होता है जो भी हो। अरे नहीं भाई, आखिरी का जोन भाई बहुत डर लग रहा था भाई। हाँ वो पता है सुनो तुम ऐसे क्यों बात करो, ऐसी बात करते हो क्या तुम? थोड़ा और जोर से बोलो।